2450 RPM। ਇਹ ਦੋਨਾਂ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਦੋਸਤੋ ਆਪਾਂ ਫੁੱਲ RPM ਤੇ ਚਲਾਉਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੈਮਰੇ ਸਿਰਫ 2 ਹੀ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਕ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਆਪਾਂ ਦੋਵਾਂ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਠਾ ਦੇਣਾ ਸੀ। ਰੇਸ ਫੁੱਲ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜੀ। अस्सलामुअलैकुम जी तमाम दोस्तों भाइयों नूं, मैं जनाब मोहम्मद आसिफ खिची तमाम दोस्तों किसान पाकिस्तान में खुश आमदीद करना। और दोस्तों अज आप मैसी 4x4 385 तो EF804 4x4 इकट्ठे चलाने और देखने ये प्लाट की दूरी ताई एंड तक केड़ा पहले पहुँचता है। तो पहला गेयर लावना जी, पहला तुसी भी पहला लावना है। धूल बड़ी उठ रही है जी, लेकिन आप आगे कैमरे वाला खड़ाया हुआ है। ये उत्तरा दोवें टोरू है तो भाई टोरा वेखो ट्रैक्टर केड़ा पहले रेस लगू है ट्रैक्टर ते केड़ा पहले अपर जाबे ओ मियां उन्हां दी कोपनी कड्डेगी। सही है, दोवें ट्रैक्टर टोर सन ना आए भाई ते केड़ा पहले दोवें ट्रैक्टरां ते लाई रखी भाई गल्ला निकला नहीं आंदा निकल गया ना ए ओ स्वागे ते ओ दोवें ही स्वागे ये गल्ला हां निकला आगे बस तुसी एवें लगे जाओ होगा पार्टी हुई आप अगे लंघ गए जी।